मैं मुस्तमिस हूँ कमसिन खारी खुरान से, वो आज के दर्स का आगाज फरमाए। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء أنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم ولا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. اب میں ملتمس ہوں کمسن ثنا خان یا قاری قرآن سے، قرات یا نعت پیش فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آیا نہ ہو اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، آیا نہ ہو اس طرح حسن و شباب ریت پر گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر، جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا، جانے بطول کے سوا کوئی نہیں کھلا سکا، قطرہ آپ کے بغیر اتنے گلاب ریت پر گلشن فاطمہ، جتنے سوال عیش نے آل رسول سے کیے، جتنے سوال عیش نے آل رسول سے کیے، ایک سے بڑھ کر ایک دیے سارے جواب ریت پر
گلشن فاطمہ کے تھے سارے گلاب ریت پر. شکریہ. Thank you. ملتمس ہوں حضرت مولانا حبیب سہیل بن سعید الادروس صاحب سے آج کے درس کا آغاز فرمائیں. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والتأدب والتأديب الإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضات الله وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد الحمد للہ درس کے آج پانچویں یوم میں ہیں اور زکوٰۃ کی ممنوعات وغیرہ سب کا تذکرہ کرتے ہوئے کل کی گفتگو اختتام کو پہنچی. آج کچھ اس کے آداب کے حوالے سے چند باتیں گوشے گزار کرتے ہیں. حضرت سیدنا امام الحداد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں وَمِنْ آدَابِ الْمُزَكِّ الَّتِي تَتَأَكَّدُ عَلَيْهِ أَنْ يَكُونَ طَيِّبُ النَّفْسِ بِإِخْرَاجِ الزَّكَاةِ فَرِحًا مَسْرُورًا مُسْتَبْشِرًا مُمْتَنِنًا مُتِّنًا لِلْمُسْتَحِقِّ بِقَبُولِ زَكَاةِ مِنْهُ غير مان عليه بها فإن المن بالصدقة محبط لثوابها كما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى ولا ينبغي للمزكي أن يكون كارها للإخراج الزكاة وليحذر من ذلك فإنه من صفات المنافقين. قال الله تعالى لا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. وأراد بالإنفاق ها هنا إخراج الزكاة وعرف سبحانه أن المنافق قد يصلي ولكن مع الكسل وقد يزكي ولكن مع الكراهية ومن تشبه بقوم فهو منهم أو كما ذكره المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به في الدين الدنيا والآخرة. فهو ارشاد فرماتے ہیں امام الحجاج یہاں پہ کہ جو شخص زکاة دیتا ہے اس کو چاہیے کہ اس کی چند آداب ہیں اس کو ملحوظ رکھے اور یہ آداب بھی کسی کے وضع کیے ہوئے نہیں ہیں بلکہ ان آداب کے اندر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرامین کی روشنی اور اس کی ہدایت موجود ہے. فرمایا کہ کوئی شخص زکاة دیتا ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ ان ذکر کی جانے والی
आदाब का लिहाज रखे। और वो ये है कि जब जकात दे तो वो अपनी चाह के साथ दे, यानी कि उसके पास में चाहत नहीं है, जिक्र मिजाज नहीं है जकात देने का, और अपने आप को बड़ा बड़ा बार अपने ऊपर डालते हुए जकात दे रहा है, तो ये आदाब खिलाफ आदाब अदाए जकात है। तो लिहाजा इस सूरत में उसकी जकात ऊपर उसकी जकात का अदा करना भी बुरे अंजाम को पहुंचता है। उसको जकात देने वाले को ये चाहिए कि वो खुशी के साथ में आगे बढ़े और अपनी जकात निकाले, क्योंकि उसकी जकात के अंदर खुशी का दाखिल होना ज्यादा जरूरी है। अगर वो खुशहाली के साथ अपने आप को खुश मिजाजी के साथ में जकात अदा नहीं कर रहा तो उसकी जकात उसके लिए नफा बख्श नहीं है। कहा कि जकात को अदा करो तो अपनी चाह के साथ, अपनी खुशी के साथ, और उसके बारे में अच्छा महसूस करते हुए, अच्छा गुमान करते हुए, और साथ ही साथ उन लोगों का भी शुक्रगुजार बनते हुए कि जिनको इसकी जरूरत है। और कभी इस बात का ख्याल न करें कि आप आपके वो मकरूज हैं, आपके हरगिज वो मकरूज नहीं थे। देते वक्त ऐसा मत जताएं कि इस हाल में दे रहे हैं कि जैसा कि आप उनको कर्ज कोई दे रहे हो, आप उनके लिए कोई नेक एहसान कर रहे हो, नहीं। आपको जब उनके लिए जकात निकालें तो अपने मिजाज के अंदर नफासत हो, अपने मिजाज के अंदर अपने आप के मिजाज के अंदर इत्मीनान हो, खुशहाली हो, और इस बात की तरफ आप मुतवज्जे रहें कि आप जो दे रहे हैं ये हकीकत में उनका शुक्र गुजार रहें कि जो इसको कबूल करने वाला है उसके शुक्र गुजार के हमारा माल, वरना जकात अगर हमें कोई लेने वाला ना होता तो ये जकात फिर हमारे लिए कोई फायदा मंद नहीं रहती। तो जो हम जकात निकाल रहे हैं, इस जकात निकालने के पीछे ये हमारा एहसान नहीं है उनके लिए, बल्कि हकीकत तो ये है कि ये उन जकात लेने वालों का भला है कि अल्लाह ताला ने हमारे अम्वाल के पहुंचने के लिए एक रास्ता बनाया और हमारा माल सही जगह पे पहुंच रहा है, और उस मोहताज तक पहुंच रहा है कि जिसके पास पहुंचने के बाद आपका माल कबूलियत पाता है। आपका माल निकालना इसलिए ही नहीं है कि लोग मोहताज हैं, बल्कि आपको हुक्म है कि आप इसको निकालें। और आप गुमान करें कि आप जकात निकाल रहे हैं और कोई लेने वाला ना हो, लेकिन आपको जकात देना है, और देना भी किसको है? मोहताज को है। आपको जकात भी देनी है और जकात देनी भी मोहताज को है। अगर मोहताज ही ना हो तो जकात किसको देंगे? ऐसी सूरत में फिर अगर आप किसी को कम जरूरत वाला पाकर आप समझेंगे अपनी जकात से जान छूटती है और आप वैसे दे देंगे, तो फिर ये भी जकात की अदायगी के
तरीकों और शर्तों के खिलाफ है। ज़कात उसी को देनी चाहिए कि जिसको उसकी ज़रूरत हो, उसकी ज़रूरत नहीं है उसके हाथ में ज़कात देना ये गुनाह का मूजिब है क्योंकि वो ज़कात सही अदा नहीं हुई। जैसा कि मशहूर है भी ये बात बहुत सुनी होगी कि सैयदना उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में मदीना तय्यबा का ये हाल हो गया था कि लोग इतने माशी तौर पर भी इतने मजबूत हो गए थे क्योंकि आप देखें कि आप जब ज़कात दे रहे हैं तो लेने वाले के भी लिए भी क्या चीज़ है कि जब आपको ज़कात दी जा रही है तो आपका काम ये है कि आप उसको ऐसी अक्लमंदी के साथ में इस्तेमाल करें कि वो आगे जाके आपके लिए तकवीयत का बायस बन जाए, यानी कि आपको फिर किसी के सामने हाथ फैलाकर मांगने की ज़रूरत ना पड़ जाए। आप यकबारगी में इस अंदाज के साथ में उस पैसे का इस्तेमाल करें या कोई उतनी ज़कात नहीं मिल रही तो आप उस पैसे को बजाय खा पी के ख़त्म कर देने के कोशिशें करें कि उस पैसे के ज़रिए से या तो कोई हुनर सीखें और उसके ज़रिए से आप अपनी मईशत खुद खुद संभालने के लायक बन जाएं, या अगर कोई पढ़ाई है कि आपकी पढ़ाई के कोई दाखिले मनसूख हो गए थे या आपकी पढ़ाई पूरी मुकम्मल ना हो सकी क्योंकि पैसों की तंगी थी या कोई और वजूहात थे घरेलू, लेकिन आप उस आपको कोई ज़कात देता है कोशिश करें। ऐसे तो शायद कोई ज़कात नहीं दे रहा क्योंकि लोगों को चाहिए कि वो ज़कात इस अंदाज से दें कि सामने वाला कम से कम एक सही, अगर वो एक सही होता है तो उसके ज़रिए से उसका पूरा घर सही बनता है। हमारी राय इस बारे में यही रही है और ज़ाती तौर पर जब कोई हमसे पूछता है तो हम यही कहते हैं कि ज़कात बजाय 10-20 लोगों के अंदर तकसीम करके अपने आप को ज़कात देने वाला बनाने की और जताने की बजाय कोशिश ये की जाए कि ज़कात एक बारगी ऐसे तौर पर दें कि हाँ ये इतना मेरी ज़कात है जो बहुत सारा कुछ हो या थोड़ी बहुत है तो फिर ठीक है। आप ये करें कि आपके चंद घर के अफराद जिनके ऊपर ज़कात फ़र्द हो तो उन तमाम को लेकर कोई एक ऐसा इदारा, हम जानते हैं कि मौलाना ज़ाकिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनकी जो है ना इदारे के और दीन की खिदमत के ताल्लुक़ से जो उनकी मसरूफियात और मशागिल हैं हम उसको देखते ही रहते हैं। तो ऐसे मदारिस हैं कि जिनको तकवीयत की ज़रूरत है, बहुत सारे ऐसे अहले इल्म अफराद हैं कि जो इलाहियत की खातिर मदारिस की को चला रहे हैं, मदारिस के ज़रिए से खिदमत दीन अंजाम दे रहे हैं, बच्चों की तरबियत कर रहे हैं, नस्लों की तरबियत हो रही है, लेकिन क्या है कि कभी मकान सही नहीं होता, कभी किराए की जगह होती है, कभी पढ़ने वालों के लिए कुछ ना कुछ दुश्वारियां मदारिस में होती हैं और और जो है जिसको भी सवालात हों बेशक आप लोग सवालात जो है चैट के ज़रिए से डाल सकते हैं, इंशाल्लाह उनको आगे शामिल हम ज़रूर करेंगे वक्त का लिहाज रखते हुए, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि वक्त के अंदर ताकि 10 मिनट के कुछ वक्फे में सवालात ले सकें जल्द से जल्द। और मौलाना मुश्ताक अहमद अशरफी साहब का भी हमारे साथ में बने रहने के लिए और आने के लिए उनके इस्तकबाल का खैर मकदम करने। तो बात ये हो रही थी कि मदारिस हैं, इदारे हैं, दीनी तंजीमात हैं। अब यहाँ पे हम यही बात कहेंगे कि हर दीनी तंजीम के पीछे मत पड़ जाए। ऐसे कई तंजीमात हैं कि जिनके पास लाखों करोड़ों रुपए की आमदनी है और वो आमदनी आती ही जा रही है और उसके अंदर ट्रांसपेरेंसी कुछ नहीं है, ठीक है। कई ऐसे लोग हैं जो इदारे चलाते हैं और ट्रांसपेरेंसी नहीं है कि भाई आपका इतना माल आया और ये माल ऐसे खर्च हुआ है। और कुछ ऐसी तंजीमात हैं कि जिन जो काबिले अदब और पासे अदब की वजह से उनके बारे में कुछ कहा नहीं जा रहा,
लेकिन उन इदारों में ऐसे लोग बैठे हुए हैं कि जो लोगों का की ज़कात सदक़ात अतिया जो भी आते हैं उनको अपनी जेबों में भरते हैं और उसका एक हिस्सा जेबों में जाता है और बाकी का हिस्सा जो है फलाह बहबूद के लिए और दीनी तंजीमात की आमद रफ्त और काम उसके कामकाज में खर्च होता है, मसारिफ सही से इस्तेमाल होते हैं। तो क्या होता है कि तंजीम बड़ी होती चली जाती है लेकिन कुछ लोग ऐसे गद्दार निकल जाते हैं कि जिसका माल खा रहे हैं उनको पता नहीं कि ये माल दीन की खिदमत के लिए जमा हुआ है, तो उसका काम है कि वो दीन की खिदमत ही के लिए खर्च हो और जो आपके लिए अदा किया जाए वहां पे आपको चाहिए कि वो पैसे में से अगर आप इस्तेमाल करना चाहें तो भी तंजीम के तमाम जिम्मेदारान के रजामंदी और उनके उस मसारिफ को लोगों के लिए कि आपका माल इस तरह से खर्च हुआ है उस रिपोर्ट के अंदर शामिल करने के शामिल किया जाए कि हाँ किसी को दिया भी है, तंजीम के से वाबस्ता अराकीन हैं या जिम्मेदारान हैं, इनको जरूरत थी तो यहाँ पे इनके लिए दिया गया, उस चीज का भी इजहार होना चाहिए जबकि नहीं होता। तो ये क्या हो जाता है कि बड़ी तंजीम और उन तंजीमात के अंदर इस तरह की नाअहली और वो ये तंजीमात को बहुत सारे लोगों के गजब और लोगों की जुबानों पर बद एहतियाती का सबब वो तंजीम बन जाती है कि जब वहां पे ऐसे हालात दरपेश आते हैं। फिर ये असर ये होता है कि लोग कहते हैं कि भाई वहां पे इस तरह के मामलात हो रहे हैं लिहाजा एक कहता है ना दो, वो कहते कहते ऐसा होता है कि असर अच्छा खासा पड़ जाता है और फिर तंजीम की कारकर्दगी असर पजीर हो जाती है और फिर वो नीचे आ जाती है। और फिर ऐसे कई इदारे हैं कि बड़ी तंजीम और ऐसे तंजीमात सिर्फ एक आध तंजीम नहीं, जरूरी नहीं है कि हर जगह यही कार्रवाई हो कि पैसा सही से इस्तेमाल नहीं हो रहा, बल्कि कई ऐसी तंजीमात हैं कि जहाँ पे उनको जरूरत भी नहीं है लेकिन वहां पे उनके खजाने भरते ही जा रहे हैं। और ऐसी कई दीनी मदारिस हैं या दीनी तंजीमात हैं कि जिनके पास में मसारिफ नहीं है लेकिन काम बहुत पड़ा हुआ है, या तो जायदाद अब एक सही से इदारों के लिए मुख्तस करने की जरूरत है, खरीदारी करने की जरूरत है, या कभी दीन से मदारिस से वाबस्ता कई बेवाएं हैं, यतामा हैं, मसाकीन हैं, महताजीन हैं कि जिनके बारे में अहले मदारिस या अहले तंजीम को पता है और वो उनके लिए कुछ करना चाहते हैं लेकिन उनके पास में मौजूद कुछ नहीं होता, क्योंकि सारा का सारा जो कुछ ज़कात वगैरह का मामला है जाता है तो एक ही गढ़े में जाके जमा हो जाता है। वो मशहूर बात है ना कि जहाँ गढ़ा होता है वहीं पे पानी आके जमा होता है, तो वो बात ऐसी ही हो जाती है कि जहाँ पे पहले ही से मौजूद हैं वहां पे क्यों बार बार दिया जाए, या ये क्यों नहीं किया जाता कि लोग इतने ज़हीन क्यों नहीं बनना चाहते कि एक तंजीम की अगर आप मदद करना चाहें तो ये करें कि उस तंजीम के लिए कुछ हमेशा के लिए उनके हर माहाना जो है उनके माहाना अखराजात को संभालने के लिए या कोई इमारत खड़ी कर दें कि जिसका किराया भी आए, या जिसका जिसमें कोई ऐसा हो कि कोई बिजनेस रन हो रहा है, दुकानें हैं वगैरह है, तो वो एक कोई ना कोई एक बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से कोई एक ऐसी चीज बना दें ताकि वहां से जो मसरफ हो वो इनको लगता रहे और आपका जो आइंदा जो ज़कात का मामला हो वो किसी और तरफ आप रुख कर सके, ये तो हो ही नहीं रहा। फिर ज़कात जब उमूम अवाम उन्नास को देने की बात आती है तो लोग क्यों उसको पॉकेट मनी की तरह देना चाहते हैं, ये हमें नहीं समझ में आता कि बुलाते हैं लोगों को 2,000-3,000 जो कुछ भी हो दे देते हैं, राशन पानी खरीद के देते हैं, कोई कपड़े खरीद के देता है। उदारा ज़कात अगर
अवायल दौर के यानी जो जो सबसे पहले दौर के जो उलमा थे, अगर आप उनकी तहकीकात को बाद वाले भी कहते हैं लेकिन बाज में इख्तलाफात हैं और उनके अपने दलायल हैं तो वो सही हैं अपनी जगह पे, लेकिन हम यही कहते हैं कि जो पहले वाले कहते पहले वाले उलमा इस बात के ऊपर इत्तेफाक रखते हैं कि ज़कात का माना क्या है, कि आप अपने माल में से माल का एक हिस्सा उसका माल का मैल समझ के हो बोलिए, या उस अपने जो मौजूदा माल की बचाओ और हिफाजत के लिए बोलिए, या और जितनी चीज़ें जो हम कल जिक्र कर चुके कि माल का अदा करना किस किस चीज़ों को वो टालता है, हमने उसका जिक्र किया। तो ये सारा जो टलना है और जो कुछ जिम्मेदारी का अदा होना है, फर्ज का अदा होना है, तो ये जो होता है तो आप उसको अपने से क्यों सोचते हैं कि मैं कपड़े खरीद के दे दूं, मैं ये खरीद के दे दूं, ये मत करिए। आप जिसको देना चाहते हैं उस घर में कोई जिम्मेदार को देखिए, और आप माल का माल से जो निकालते हैं वो माल ही जाए, ट्रांजैक्शन जो है पैसे की ही शक्ल में हो, आप उस माल का मालिक बनाए सामने वाले को। आप अपने दिमाग मत इस्तेमाल करें कि भाई इसको ये करना है कि हम इसको जरूरत है, जब तक के वो जो लेने वाला है वो खुद ये ना कहे कि मुझे इसकी जरूरत है, अगर आप मुझे देंगे तो मेरे घर में, या औरत जिसके जरिए से पहुंचता है तो औरत का मर्द होता है जो ना अहल होता है और वो उस माल को खाने पीने में उड़ा देता है या कोई और गुनाह में उड़ा देता है, या फिर ऐसा देखा जाता है कि फिर बेटों को जो जिम्मेदार समझ के देते हैं तो उनके माँ बाप अपनी अपनी ख्वाहिशात के एतबार से या खर्च करने के लिहाज से उन्हें समझ नहीं होती कि कौन से चीज़ पे कितना खर्च करना चाहिए, लेकिन वो सारा का सारा या तो शॉपिंग्स में और इसमें उसमें फालतू कस्म की हरकत में गुजारते हैं। तो वहाँ पे अगर वो लेने वालों में से जो जिम्मेदार हैं जिनको आप हाथ में पहुंचा रहे हैं, तो आपको चाहिए अगर वो खुद कहें कि भाई आप जो दे रहे हैं ज़कात, मैं खुद ये चाहता हूं कि आप इससे ये काम कर दें, या मेरी फीस अदा कर दें, या फला चीज कर दें ताकि मैं आगे पढ़ूं और काबिल बनूं और लायक बनूं, जब मैं लायक बनूंगा तो ये मेरा सारा घर जो जिंदगी भर मांगने वाला बना हुआ है वो कभी मांगने वाला ना बने। एक जमाना आ जाएगा कि अभी अभी हमें अनाज की जरूरत है, तो समझे कि आप 10,000 ज़कात निकाल रहे हैं, तो ये मिसाल दे रहा हूँ, वरना तो आजकल 10,000 में हैदराबाद हिंदुस्तान में कोई चीज पूरा महीना चले ऐसा नहीं, सिवाय राशन आ जाने के, कोई एक छोटा मोटा घर हो 6-8 अफराद का, यानी जिनमें से बेशतर बच्चे हो, तो उनका 10,000 में 6-7 जनों का खाना पीना निकल जाए ये काफी, इतना ही बहुत मुश्किल से हो जाता है। तो आप लोग समझते हैं कि जो है ना आजकल का दौर 10,000 क्या कर दिए, अरे आप खुद कहीं पे होटलिंग करने जाते हैं, आप किसी का बिल बनाने बैठ जाते हैं तो इतना बिल बच जाता है, लोगों को देने की बात आई तो इतना दिया था क्या करे। नहीं, ये आपका काम नहीं है, आशा आपका काम नहीं है। आपको ये चाहिए कि आप समझें, ये समझाने के लिए कह रहा हूँ, 10,000 किसी की के कोई ज़कात निकालते हैं तो समझें कि उसमें से 2-3-4 हज़ार जो भी हो अगर अनाज के ऊपर खर्च होता है उनके, तो वो अनाज के लिए रख दे, बाकी के 6,000 उसी घर को कोई पढ़ने वाला है उसको फीस के लिए परेशानी है, दिक्कत है, आप उसकी फीस भर दें जितनी आपसे हो सकती है। जाहिर सी बात है पूरी नहीं भर सकते होंगे, या आप भर भी सकते होंगे, आपको अल्लाह ने इस्तेआत दी, आपको अक्ल दी, अब आप एक 10 घर जो जक़ात निकालते हैं वो 10 के 10 ज़कात निकालने वाले अफराद अगर किसी दूसरे 10 घरों की कफालत कर लें, तो आप सोचें कि सारे सारे जो सिस्टम्स हैं कितने बदल जाएंगे, और कितने लोग खुद साख्ता आगे बढ़कर एक लायक जिंदगी गुजारने के काबिल बनेंगे, और आगे वही नस्लें अपने घर को देख लें कम से कम, चाहे वो किसी की मदद ना भी कर सकें, इतना कमा लें काफी है कि वो अपने घर को देख सकती हैं, तो आपकी तवज्जो कम से कम वहां से हटके किसी और तरफ जा सकती है।
समझ रहे हैं बात? तो ये आदाब जकात की बात आ गई तो थोड़ा सा हमने भी स्लिप रोड लेकर इसको समझाना जरूरी समझा। जकात, जकात का मामला ही ये है कि आप माल का मालिक बनाए दूसरे को। आप क्या करते हैं, चीजें खरीदते हैं और बांट देते हैं और समझते हैं कि मैंने जकात दे दी, जकात हो गई। हर चंद के वो कहीं ना कहीं आपकी तरफ से जकात अदा हो रही है, लेकिन वो कमा हक हो, जैसा कि उसको अदा करने का हक है वो नहीं है। और उलमाए अवाइल, पहले दौर के उलमा जिनका जमाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीब था, वो यही फरमाते रहे कि माल की जकात माल ही होती है और माल का सामने वाले को मालिक बनाना होता है। या अगर अक्लमंदी की बात है तो किसी को घर की जरूरत है, छत खराब है, घर खराब है, तो आप उस पैसे को लेकर अगर आप सही कोई कॉन्ट्रैक्टर्स को जानते हैं कि कम पैसे में कोई अच्छा घर बना दे ताकि बाद में फिर कुछ ना हो, या कोई ऐसी चीज हो, तो वहां पे मशवरा करके सामने वाले से, जो जकात लेने वाला, मशवरा करके आप खर्च करें। नहीं, वो कहता है कि नहीं मुझे मालिक करा दे, मैं आपसे बेहतर कोई रास्ते निकाल सकता हूँ, या मैं खुद मजदूर हूँ, मैं बना सकता हूँ, तो अब आप वहां पे मसूल नहीं रहते, आपसे सवाल नहीं होगा, आपने काम कर दिया, खत्म, आप दस्तबरदार हो जाए। लोग क्या समझते हैं कि भाई अब इतना पूछते बैठना, अब ऐसा करना, अरे लाओ भी लो, पैसे लो, चले जाओ, लोग ऐसा कहते, ये तरीका नहीं है। तो हम बताना ये चाहते थे कि सैयदना उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु का जमाना है खिलाफत, कि जब तक बहुत सारा ठहराव आ चुका था, और सुभान अल्लाह कि जिनकी खिलाफतों में मुशीर और मुनसिफ आला की हैसियत से, कादी खुदात की हैसियत से सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु जैसी शख्सियात मौजूद रहे, तो एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का खुद ब खुद निखार पैदा होना ये एक फितरी बात बन जाती है। और ये हम अपने से नहीं कह रहे, हम यूं नहीं कह रहे कि हमारा हमारा इंक्लिनेशन सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ है, वो तो है, लेकिन हक्कानियत की बात, अहले सुन्नत का अकीदा ये है कि सैयदना उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु का खुद फरमान है, लौला अली लहलक उमर, फरमाते हैं कि अगर अली ना होते उमर के दारुल खिलाफा में, अगर जमाने खिलाफत फारूकी में अगर अली न होते, अली की के मशवरे नहीं होते, अली की कदाअत नहीं होती, तो उमर कब का हलाक हो गया होता। जो लाखों मुरब्बा मील तक आज इस्लामी रियासत उमर के दौर में पहुंच गई, और दरियाए दजला और फरात भी इस्लामी रियासत के दायरे के अंदर हैं, तो इसमें मशवरे हैदर कर्रार के भी हैं, उसमें मशवरे उस्मान गनी के भी हैं, उसमें मशवरे दीगर सहाबा के हैं कि जिनकी जहानत ने, जिनके तफक्कुरात ने, जिनकी इस्लामी रियासत के सही नुमाइंदगी और उसके सही इदारे बनने के लिए जो कोई जरूरियात हो सकती थी, जहां इनके फैसले हुए, जिनके मशवरे हुए, और फिर हजरत उमर की तरह वसी नजर होना, वसी अल-क़ल्ब होना, के जहां अली अल-मुर्तज़ा के मशवरे लेते थे तो वहां पे अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के भी मशवरे लेते थे, जो छोटी उम्र में थे, बहुत छोटे थे हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास। तो लोग मुशावरती इजलास जो होता था, जो एडवाइजरी काउंसिल हजरत सैयदना उमर की थी, वहां पे जब हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास को देखते थे, हुजूर के चचा जात भाई हैं हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास हाशमी नस्ल, तो लोगों ने कहा कि अरे 17 साल का बच्चा है, इससे क्या मशवरा ले रहे हैं। हजरत उमर फरमाते कि तुम उसको बच्चा देख रहे हो और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की तरफ देख रहा हूँ कि रसूलुल्लाह ने कहा था कि ये छोटी छोटी पिंडलियों वाला, कि अल्लाह ने इसको इतनी सलाहियत दी है और इतनी जहानत दी है कि ये मेरी उम्मत के अंदर पेचीदा मसाइल को हल करने वाला आगे हिब्रुल उम्मा होगा। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास की वो कैफियत रही, फिर हजरत
फिर हजरत जैद हैं, फिर हजरत सामा हैं, फिर ऐसे कितने ही सहाबा गुजरे कि जिनको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत ने ऐसा निखार अता किया, हुजूर की सहबतों ने ऐसा निखार अता किया कि फिर आगे बढ़े। तो ये हाल हुआ कि ज़माना खिलाफत फारूकी में लोग मदीना तय्यबा के लोग हाथों में अपने जकात का माल लेकर ढूंढते फिरते थे कि कोई अगर काबिल मिल जाए, कोई मोहताज मिल जाए, कोई इस जकात का अहल मिल जाए तो उसको जकात देंगे। तो बाज़ दफे ऐसा होता कि शहर भर में कोई ना मिलता तो शहर के बाहर जाकर जकात देकर आते थे। क्यों नहीं, अगर हर कोई अपने अपने शहर का अपने शहर बहुत बड़ा हो जाता है तो अपने मोहल्ले का मोहल्ला बड़ा लगता है, तो अपने खानदान का कि भाई मेरे खानदान में इतने लोगों को जरूरत है, क्यों ना मेरा माल उनके ऊपर खर्च हो। और जरूरी नहीं है कि आप जकात ही का इंतजार करें, अगर आपको अहलियत है तो अपने खानदान के बच्चों की किफालत करिए, उन्हें आगे बढ़ने बढ़ाइए, वो आगे बढ़े चाहे वो आपके साथ में अच्छे रहते हैं नहीं रहते, आपका अदब करते हैं नहीं करते, या आपका काम नहीं, आप तरबियत करने की कोशिश करें, उस तरबियत पर वो कायम रहते हैं नहीं रहते, आपसे वफादार रहते हैं गद्दार बनते हैं, या आपका काम नहीं, वो दीन के वफादार बन जाए इसकी दुआ करें और आप अपना काम करें, क्योंकि आपको अल्लाह को राजी करना, आपको लोगों को राजी नहीं करना। ये इस फकीर की सोच है कि अगर क्यों जकात इस लिहाज से अगर निकलना ना शुरू हो जाए, अगर हो जाए तो जो विजुअलाइज हम कर रहे हैं कम अकल है, हम ये नहीं कह रहे कि हमारी हमारी सोच कामिल होगी, शायद इसके अंदर मजीद रेक्टिफिकेशंस की जरूरत होगी, करेक्शंस की जरूरत होगी, लिहाजा इसमें बैठकर आपस में मुशावरा करके मशवरा करके मुशावरत के साथ अगर हम आगे बढ़कर इसी प्लान के करीब करीब कोई एक चीज पर हम सब इत्तेफाक करके अगर आगे बढ़े उसको उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, मैं नहीं समझता कि गुर्बत बाकी रहेगी। फिर एक जमाने फारूकी का मदीना हम भी देख सकते हैं, तरह एक खानदान मजबूत बन जाता है, उस खानदान से फिर वाबस्ता कई खानदान होते हैं जो आपस में रिश्तेदारी में होते हैं, ससुराली रिश्तेदार होते हैं, ताल्लुकी रिश्तेदार होते हैं, फला होते हैं, जो भी है, आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़े तो एक पूरी पूरी की पूरी एक कम्युनिटी फलती फूलती है। हम दुरूद सिर्फ मतन पढ़ना नहीं चाहते कि बुक में आ गया बस खत्म करो चलते जाओ, नहीं, अब उसका खुलासा जो उनकी बरकतों से हमारे जहन में हमारे कल्ब में उतर रहा है हम वो पेश करना चाहते हैं ताकि फिर उसके अंदर कोई और कोताही हो हमारी समझ में हमारे बोलचाल में तो फिर आपसी मशवरों से उसको सही करें और फिर आगे बढ़ाएं। अब देखें अभी फकीर देखता है कि कुछ 18 लोग शामिल हैं हमारे 18 अकाउंट्स के साथ में, अब जो लोग कितने हैं ये तो हमें नहीं पता, किसी के पास पूरा घर देख रहा है, किसी के पास में 2-4 लोग देख रहे हैं, किसी के पास में सिर्फ दोस्त अहबाब हैं, दोस्त लोग मिलकर बैठे हुए हैं, कोई कोई कुछ कोई तन्हा है, लिहाजा अगर हम 18 ही को पकड़ लें, कई 18 मिलके अगर हम एक सोच नहीं बना सकते तो फिर आपका इस हबीब के दर्द सुनने का फायदा क्या है। आप कुछ ना कुछ हमसे ताल्लुक रखते हैं तभी तो दर्द सुन रहे हैं, अगर इसके अंदर कोई चीज आप समझे कि आप हमारे इस मशवरे में कोई चीज ऐड कर सकते हैं कि जिसको हम ऐसा करके अगर हम आपस में मिलके चलो 18 में से अगर 10 साहिब निसाब हैं साहिब इस्तेताअत हैं तो सब मिलकर क्यों ना आप ये कहें कि आइए हयूब सोहेल चलिए अब हम ये फैसला करते हैं, चलिए इतना माल है ये मेरे पास है इतना मेरे पास है इतना, चलो बैठ कर हम मशवरा करते हैं कि अब क्या किया जाना चाहिए, आपने जो कहा चलो उसके अंदर ये कमी है, ये चीज़ में यहाँ पे रेक्टिफिकेशन की ज़रूरत है, यहाँ पे ये चीज़ गलत है,
अगर आपस में बैठकर बात करें तो क्या बात नहीं खत्म हो सकती? हाँ, मिलकर बात नहीं कर सकते तो क्या एक जूम मीटिंग नहीं हो सकती जहां पे लोग सिगरेट पीने के पीछे वक्त जाये करते हैं, आधा आधा घंटा पौन पौन घंटा ठहर के सिगरेट पीते हैं, पान मसाले के पीछे, पानों के पीछे, जर्दों के पीछे, बैठ के हंसी मजाक करने के पीछे, चिचोरे पने के पीछे, किसी का नाम लेकर उसका तहिया तहिया और मजाक उड़ाने के लिए, इस्तेहजा के लिए, किसी के बारे में पीछे गुफ्तगू करने के लिए, किसी के घर में हो रहे मसाइल को जिक्र करते हुए लोग एक एक जमघटा बना के आपस में दो तीन लोग जमा होकर बात करते हैं और करते करते डेढ़ दो घंटे निकल जाते हैं। तो बताएं कि कोई अच्छी बात के लिए आधा घंटा क्या नहीं बात कर सकते आप, क्या एक घंटा नहीं बात कर सकते आप? मुमकिन है आपके फिर मसाइल हों, आप मसरूफ हों, तो कोई ना कोई तो दिन का हफ्ते का ऐसा वक्त होगा जब आप फ्री हैं। हम फ्री नहीं हैं, पांच अफराद फ्री नहीं हैं, दस अफराद फ्री हैं, तो बाकी के पांच कुछ ना कुछ डिस्कशन करके एक वक्त निकाले, बैठें, बात तो करें। सोचिए सोचिए कि बात कहाँ तक बात जा रही है। ये थियोरेटिकल तो है, आप इसको प्रैक्टिकल बना सकते हैं जब पहले वाले बना चुके थे। इतना उम्र के दौर में टेक्नोलॉजी नहीं है, आपस में बातचीत करने के लिए आलात नहीं है, फोन्स नहीं है, कोई और चीज नहीं है कि जिनसे इसके जरिए से राबता किया जाए। खत भी बहुत कम ही इस्तेमाल होते थे, बहुत ही कम इस्तेमाल होते थे। खबरें पहुंचाने के लिए एक एक महीना डेढ़ डेढ़ महीना लग जाता था, आज एक कोने से दूसरे कोने तक, हिंदुस्तान से लंदन, यूके, फिर यहां से अमेरिका, और फिर अरब ममालिक, जजायरतुल अरब में कितने लोग बैठे हुए हैं, यही हाजरीन में मौजूद है, कोई अरब ममालिक में मौजूद है, कोई कहां पे मौजूद है, कोई कहां मौजूद है। तब आपकी मोहब्बत इस बात पर हमें जमा कर सकती है, तो क्यों इस मशवरों पर जमा नहीं कर सकती कि हम एक दूसरे को सपोर्ट करने की कोशिश करें? हमारे ही अहबाब में से कईयों की शादियों में परेशानियां हो जाती हैं, कईयों के कारोबार में परेशानी हो जाती है, कईयों के बच्चों की तालीम में परेशानी हो जाती है, कईयों की आमदनी आगे पीछे हो जाती है, तकलीफ का शिकार हो जाती है। क्यों आपस में एक दूसरे को अच्छे मशवरों के जरिए से आगे उठाना नहीं चाहते? क्यों उन्हें ऐसा है, छोड़ो उसको, देख ले करके बोले, दो बार बोले, चार बार बोले, कई बार बोले कुछ भी नहीं हुआ, कई बार बोले कुछ नहीं हुआ। हजरत मूसा अलैहि सलाम दुआ करते हैं फिरौन के बारे में, गर्क कर दिए जाने के बारे में। अल्लाह ताला शुरू में इब्तदाए वही के वक्त में हजरत मूसा अलैहि सलाम पर मूसा का जलाल देखा तो कहा कि मूसा, हमने तुम्हें नबुवत और यह जिम्मेदारी इसलिए नहीं दी कि तुम जो कोई खिलाफ नजर आए दीन के और खुदाई के भी खिलाफ है परवाह नहीं, हमने इसलिए नहीं दी कि तुम उसकी जो है हलाकत की दुआ करो, बल्कि तुम्हें इसलिए भेजा कि तुम उसके हिदायत का सामान मुहैया करो, कोशिश करो कि वो हिदायत पा जाए, बाकी जो अंजाम करना है वो तो करेंगे अल्लाह ताला। आप क्यों हाथ छोड़ रहे हैं जब उसका हाथ अल्लाह ने नहीं छोड़ा, बावजूद इसके कि वो गुनाहकार है, सियाकार है, हर चीज के का शिकार है, जब उसको अल्लाह सांसें उसकी बाकी रख रहा है, उसको गिजा कहीं ना कहीं से पहुंचा रहा है, चाहे मांग कर, भीख से, या कोई रहम करके, या वो खुद मेहनत करके, जो कोई अंदाज हो, सिर्फ इसलिए कि आपको नहीं पसंद आ रहा आप उसको छोड़ने की बात कर रहे हैं। ये बात मैं पहले अपने लिए भी करता हूँ कि जो कोई मुझे नहीं पसंद है, इसका मतलब ये नहीं कि मैं उसके साथ, मैं नहीं चाह रहा कि मैं उसका हाथ छोड़ दूं, बल्कि वो मेरी बात नहीं समझ सकता तो फिर कोई ऐसा उसको बात करे कि जिसकी बात वो समझे, वो किसी की बात नहीं समझ सकता तो दुआ करते हैं अल्लाह ताला से कि हम उसको कमजोर नहीं छोड़ सकते, इल्ला ये कि वो आपके पैसे से खिलाफ शरीयत काम करे, ऐसा काम करे कि जिससे शरीयत रोकती है, ऐसा काम करे कि जिसका जो जो गुनाह का इर्तिकाब हो जाए। हाँ, ऐसी सूरत में नहीं,
हम किसी के साथ गुनाह में जिम्मेदार नहीं बन सकते, तो हम क्या करेंगे, उसको माल का मालिक, ऐसे को माल का मालिक नहीं बनाएंगे, बल्कि उसको मदद करेंगे किसी और तरीके के साथ कि क्या है ये पीने खाने की वजह से अपने घर को देख रहा है या नहीं देख रहा, तो ठीक है इसके इसकी बीवी और बच्चों को जरूरत है माल पहुंचा दे या उनकी जरूरत का सामान पहुंचा दे। ऐसी सूरत में आप इतना मेहनत नहीं करना चाह रहे, हमारे सच्चे तो फिर जानवर बन गए, खाना ढूंढने के लिए जानवर निकलता है, परिंदे निकलते हैं, चरिंद निकलते हैं, दरिंदे निकलते हैं, और लेकर शिकार करने के बाद में ये नहीं कहते कि रख दिया है आओ खा लो, नहीं, ले जाते हैं अपने घरों की तरफ। आप भी कोशिश करें ज़कात हक़दार तक खुशहाली के साथ पहुंचा। इमाम الحداد यहाँ पे वही फरमा रहे हैं, तुम उनके लिए शुक्रगुजार बनो कि जो तुम्हारी जकात के हकदार हैं, कि उनकी हकदार होने पर शुक्र करो कि हाँ भाई आप हैं तो हमारी जकात कहीं पहुंच रही है, वरना हमारी जकात हम तक ही रह जाएगी और हम अल्लाह उसके रसूल को पता नहीं क्या मुंह दिखाएंगे। और इस तरह से न दो जैसा कि वो तुम्हारे कर्जदार हैं, नहीं, तुम्हें इस अंदाज से देना है कि गोया तुम शुक्रगुजारी कर रहे हो। हब्बत लो, नहीं, हब्बत के साथ आपका काम निकल रहा है, माल आपका साफ हो रहा है, अल्लाह की रहमत आपको मिल रही है, गलबाए करीमी आपको अता किया जा रहा है, अल्लाह आपको गालिब दरवाजे खोलने वाला है, अल्लाह आपकी बीमारियां दूर कर रहा है, अल्लाह आपकी आफात दूर कर रहा है, अल्लाह आपके घर से तकालीफ और रंजो आलाम को दूर कर रहा है, इतनी सब चीजें बेनिफिट्स आप उठाएं, ये सारे इंसेंटिव्स आपको मिले, और आप क्या करें, जाके ऐसा दें कि जैसे कि दलील कर रहे हैं। नऊज़ु बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह हमारे अहवाल की सलाह फरमाए। हम किसी को जलील, यहाँ पे उनको भी जलील नहीं करना चाहते जो ऐसा दे रहे हैं, हम बस बताना ये चाहते हैं कि अल्लाह ये कह रहा है। और कहा इमाम अल-हद्दाद ने, अगर आप किसी की तरफ ज़कात इस तरीके के साथ में देने जाते हैं कि इस तरह से आप ज़कात देना चाहते हैं कि वो ज़कात लेने वाला वो खुद आपके तरफ आए, तो भी आप इसके अजर को ज़ाय कर रहे हैं, इससे ज़कात लेने वाला वो खुद आप तक ना आए, बल्कि आपको चाहिए कि आप उस तक पहुँचें। बाज़ वक़्त ये देखा जाता है कि ज़कात की जिनको ज़रूरत होती है वो तीन तीन चार चार बार आके आपसे पूछते हैं, और ये ऐसा होना हकीकत में आपके अजर को जायल कर देता है। अब इसके ऊपर आप कहें कि दलील क्या, सिर्फ इमाम अल-हद्दाद का कौल है, नहीं, फरमाया अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदक़ातकुम बिल-मन्न वल-अज़ा, ए ईमान वालो तुम अपने सदक़ात को, सदक़ात से मुराद ज़कात भी एक सदक़ा है, कहा कि ला तुब्तिलू सदक़ातकुम, चाहे वो ज़कात का सदक़ा हो या कोई और सदक़ा हो, तुम अपने सदक़ों को बातिल न करो, उसके अजर को यानी के बातिल न करो, बिल मन्नी वल अदा, कराहियत और तकलीफ के साथ देने से, तंग दिल होकर देने से के जरिए से और कराहियत के साथ देने से, किसी को तकलीफ पहुंचा कर देने से, बिल वल अदा, तकलीफ देते हुए देने से, का काम नहीं है कि आपकी तकलीफ उठाए, आपका काम आप उस तक पहुंचे, हब्बत के साथ उस तक पहुंचे। और फरमाया कि वो शख्स जो जकात देता है, वो शख्स जो जकात देता है, लिल्मुज़क्की अन यकूना कारिहन लिइख़राजि ज़कात वलियहज़र मिन ज़ालिक, उसको चाहिए कि वो कभी अपनी जकात देने के मामले में कभी ऐसा ना हो जाए कि उसके अंदर कराहत पाई जाए ज़कात निकालने में।
निकालते वक्त भी, अरे ये क्या है, हर साल देना है इतना बार हमारा पैसे का, इतना इतना मेहनत करके जमाए, वो करे, मेहनत आप कर रहे थे, मेहनत गधा भी करता है, उसको फल आपकी तरह नहीं मिलता, आपको फल इतना ज्यादा क्यों मिला, आपकी मेहनत वैसी थी। अगर आप अपने आप में झांक कर देखें, अगर आपके जहन को सलाहियत इल्म दी, समझ दी, तो वो भी अल्लाह ने दी, आपकी अपनी नहीं। उस समझ और सलाहियत की वजह से पैसा अगर आपके पास ज्यादा आ रहा है तो ये आपकी सलाहियत की वजह से नहीं, बल्कि उस सलाहियत को अल्लाह ने आपके अंदर डाला है। तो गोया कि वो पैसा जो आपके पास चलता हुआ बहता हुआ जिस हाल में भी आ रहा है, वो इसीलिए आ रहा है कि आप उस काबिल हैं। अब जब अल्लाह ने आपको काबिल बनाया, वरना तो आप देखें कई ऐसे गुरबा के बच्चे हैं, सुबह जाते हैं तो शाम आ जाते हैं, थकी हारी सूरत, हाथ काले पीले मैले हो जाते हैं, काम करते करते कपड़े काले हो जाते हैं, इसके बावजूद पैसा उनको आपकी तरह क्यों नहीं मिल रहा। तो ये इसीलिए उनके पास जो सलाहियत है वो उतना पैसा नहीं देती जितने आपके पास सलाहियत है। आपकी सलाहियत उसने ज्यादा क्यों है कि अल्लाह ने चाहा कि आपके पास हो। तो अल्लाह क्या कह रहा है कि 100 तुम्हारे पास है, तुम्हें 250 वो भी साल गुजरने पर देने के लिए कहा है, तो तुम इतना उसके अंदर कराहियत क्यों कर रहे हो? कराहियत वाले मत बनो, वलिहदर मिन दालिक, और इससे बचो कि तुम्हारे अंदर कराहियत पाई जाए। فَإِنَّهُ مِن صِفَاتِ الْمُنَافِقِينَ, کیونکہ یہ صفات منافقین کی ہیں. Because these are the traits of hypocrites. They are not hypocrite. آپ منافق نہیں ہیں, ایمان والے ہیں. ایمان والا تو خوشی سے دے گا کہ میرے رب کا دیا ہوا ہے, لو, کا حکم ہے, لو, راضی ہو جاتا ہے, لو, क्या ही खुश खबरी के हकदार हैं वो लोग जो ऐसे सदका देते हैं, ऐसी ज़कात देते हैं जो अल्लाह को पसंद आती है। قال الله تعالى ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون, فرمایا کہ وہ لا يأتون الصلاة, نماز کے لیے ہرگز نہیں آتے, الا یہ کہ وہ منافقین کی صفت, یعنی کہ آگے اللہ بیان کرتا ہے کہ وہ نماز کے لیے نہیں آتے, الا یہ کہ بڑی سستی کے ساتھ बोल बोल कर बुलाना पड़ता है, कभी शर्मिंदा होकर आते हैं, इतने बार बोले नहीं गया तो फिर क्या समझते कि नहीं करा तो फिर क्या हो जाता है, कि ऐसा नहीं है। मोमिन तो खुशी के साथ आता है, नमाज का वक्त हो गया, चुस्ती कि हाँ नमाज का वक्त हो गया, चलो नमाज पढ़ो, इबादत का ठीक है, अल्लाह बुला रहे, बिस्मिल्लाह चलेंगे, हाँ माँ को बुलाते तुम, और पढ़ लेते हम, कब पढ़ते, बातें करते करते जो है आप वक्त जाय कर देते हैं अपना जिंदगी का, और नमाज का वक्त खत्म निकलता हुआ चला जाता है, और ऐन वक्त पे चलो पढ़ लेना है, वो कहते हैं नमाज का बिल्कुल वक्त जाय होने के करीब रहता है, और बाद लोग तो इतना ताखीर कर देते हैं कि नमाज का वक्त चला जाता है, फिर उनको याद आता है कि हाँ पढ़ लेना है, बड़ा शुक्रिया आपका, ये एहसान हो रहा है खुदाई के ऊपर, नऊज़ु बिल्लाह। थोड़ा समझो कि ये जिम्मेदारी आपके ऊपर है, ना कि आप, ना कि अल्लाह के लिए एहसान। वो जो लोग नमाजों के लिए आते हैं लेकिन सुस्ती के साथ, वला युनफिकूना इल्ला वहुम कारिहून, और खर्च नहीं करते इल्ला ये कि उनके पास कराहत होती है, दिल में तंगी होती है, मरोड़ हो जाता है, ज़कात देना, चाहे इतने खर्चे हो गए पहले से, अभी अभी ये हाल हुआ, अभी अभी फलां जगह पे खर्च करना पड़ा, मेरी औलाद की शादी हुई, मेरा फलां अभी घर बनाए, अभी जो है ना मेरे बच्चे को भेजने के लिए मैं इतने पैसे खर्च करा, अभी मेरे शौहर इतना पैसे लेके गए, परेशान हाल है उन्होंने, कैसा परेशान हाल है, घर में आपके सोना है और आप परेशान हाल है, निसाब के उतना सोना जमा हुआ है, परेशान हाल है, आपके नाम पर एक से ज्यादा घर हैं और आप परेशान हाल हैं, सिर्फ इसलिए कि आपके शोहर जाके बाहर कमाने के लिए गए हैं और उनके पास अपना जाती पैसा नहीं है,
फिलहाल वो काम पर नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप साहिब निसाब नहीं रहे, फर्ज है, बोझ हो गया, तो खर्च तो अदा करने की सकत है नहीं है आपके पास। अगर आपके पास सकत है तो फिर आप साहिब निसाब हैं, कि अगर वो निसाब का आपके पास कर्ज अदा करने की सकत हो और घर में आपके पास में निसाब के उतना पैसा आपके घर में या बैंक बैलेंस में कहीं पे मौजूद हो, तो आप साहिब निसाब हैं तो आपको देना है, क्योंकि आप सका जग, आप आपके आपका कर्ज अदा करने की सलाहियत रखते हैं। अगर आप नहीं रखते, ठीक है, अगर आपके पास जकात अदा कर दें तो आपके पास कर्ज अदा करने के लिए कुछ नहीं रह जाता, क्योंकि आपके पास सलाहियत नहीं है, तो बताइए कि उतना पैसा फिर आपके पास कर क्या रहा है। कहीं ना कहीं आपको पता है कि नौकरी लग जाएगी तो फिर ये जो कर्ज है वो खुद ब खुद चले जाएगा, तो ये पैसा स्टोर है, स्टोर रहने दो, है नहीं है। क्या ज़हनियत है आपकी कि जब बात ज़कात किया जाए तो हीले पूरे हैं। अऊज़ु बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। तो खर्च नहीं करते इल्ला ये के कराहत से, जब इतना समझा दो तो कोई कोई समझने वाला बनता है, अल्लाह उन्हें तौफीक दे, तो समझता है तो क्या करता है, कुछ भी चारा नहीं है, अब देना ही चाहिए। ये कराहत हो गई, आपने पूछ लिया कि मेरे ऊपर खर्च है और मेरे पास में निसाब का माल भी है, तो क्या मैं फिर भी जकात दूं, और मुफ्ती साहब कहें कि हाँ आपको देना है, तो फिर आप खुशी खुशी आगे जाके जकात दे दें, तो इसमें कोई कराहत नहीं। बहाने पर बहाना ये नहीं देनी है, तो अब आप यही सुनना चाहते हैं मुफ्ती साहब ये कहें कि हाँ भाई नहीं, नहीं, नहीं आप तो बड़े परेशान हैं, आप तो आइंदा 10 साल तक आप ना दें, तो अरे ये क्या बेहतरीन आलिम है, ये आलिम होते बोलते फिर क्यों, आपके मिजाज के हिसाब से जो आप चाहिए तो वो आलिम अच्छा है, नहीं तो वो आलिम भी खराब है। ये अच्छे पैरामीटर्स हैं हमारे पास, ये तराजू जो बनाए हुए ना अपने हिसाब से, आपके हिसाब से आलिम मिल जाए तो ठीक है, यानी आपके घर में फातिहा है, आलिम साहब आ गए तो अरे बहुत अच्छे हैं, नहीं मैं वो जब बोले जब रहते, घर में इंतकाल हो गया आ जाओ, छट्टी हो गई आ जाओ, चिल्ला हो गया आ जाओ, फना हो गया आ जाओ, वो जो बार बार आते हैं आपके पास में आके चार दिवाले खा के, अरे क्या बना बेहतरीन है, अरे बहुत अच्छे इंसान है, और चले गए। आलिम सच्चा हो तो ये निशानी नहीं है उसकी, आलिम अच्छा वो कि लोगों के घरों पे बहुत कम ही जाता है, इल्ला ये कि जब जाता है तो ताल्लुकात और इस्लामी नहज को, इस्लामी तरीक को, रिवायत को कायम करने के लिए जाता है, और वो जाए तो लोगों को खुद इस काबिल बनाए कि वो खुद काबिल बने कि वो फातिहा दें, वो ये सारी चीजें अंजाम दें, चिल्ला चट्टी और ये अकीका और फला, सब ये जैली चीजें, ये सब आप करना चाहिए। हाँ अगर कोई नेक मुत्तकी आलिम आपके पास, या पीर तरीकत, जो सही पीर तरीकत हो, जो इल्म वाले हो, अमल वाले हो, वो आ जाए तो हाँ उनकी जुबान से, उनके जरिए से आप कभी कभी मखसूस औकात में वो मौजूद हो, तो उनकी मौजूदगी में उनसे फातिहा खानी करवाना है, उनके जरिए से करना, ये बरकत पे बरकत का बाइस बनता है। लेकिन आपको फरार कहाँ है, आप कहें कि आपको पीर ही वो चाहिए, जब बुलाए जब आ जाना, जब फोन करे जब हो जाना, अरे ये पैर में पैर पड़ गई, अरे ये हो गया जाए गए तो उन्होंने फूक पड़ के फूक दिए, तो जब जो है ना, अच्छा आलिम है भाई, जब गए जब जब भी अच्छे अच्छे मुर्शद मिले हम आपको, जब गए जब मिलते तो मुर्शद है, नहीं तो नहीं है, जरा गुस्से वाले निकल गए तो अरे बहुत गुस्सा है ऐसा, वो जलाल के पीछे कितने मामलात होंगे आपको कभी पता है, नहीं पता। वो कभी पढ़िए अगर वक्त मिले तो मूसा अलैहि सलाम को, कभी पढ़िए सुलेमान अलैहि सलाम को, कभी पढ़िए रसूलुल्लाह के जलाल को भी, हर चीज में बहुत सारे और नाम है, फारूक आजम का जलाल है, सीना अली मुर्तजा का जलाल है, रसूलुल्लाह ने नहीं कहा कि मेरे अली से दोस्त तो बहुत कम है, मेरे अली के दोस्त बहुत कम है, क्योंकि ये राह खुदा में सख्त है। रसूलुल्लाह को आह पहुंची, अली से लोग नफरत ज्यादा करने की कोशिश करते, नफरत क्या, उसको नफरत नहीं कहेंगे, बस के ज्यादा पसंद नहीं करते, नफरत
भी नहीं, ना पसंदीदगी और बात है, नफरत और बात है। हम सहाबा पर नफरत भी नहीं थोप सकते। कोई कोई सहाबा में से नापसंद करते थे और शिकायत करते तो बोलते थे नहीं, मेरे अली की शिकायत मेरे सामने मत करो, रोक देते थे। क्योंकि रसूलुल्लाह जानते हैं कि अली का जलाल क्यों है, अली की सख्ती क्यों है। तो कुछ अकाबिर सालिहीन ऐसे मिल जाए आपको कि जो जलाल में हो, जो आपको कुछ सिखाना ही चाहते हैं, आपसे कुछ लेना थोड़े ही चाहते हैं, तो अदब किया करें ऐसों का। आपके हिसाब से मिलने वाले अच्छे नहीं होते, तो सिर्फ आपके बारे में बस इस्तेफादा कर लिया, निकल गए, हाथ पहुंच लिया, दस्तर पे निकल गए, मैं अल्लाह अच्छा रखे उनको, वो जैसे भी हैं अमल में हैं, थोड़े इल्म पर अमल भी करते हैं और ये सारे नफा भी उठा लेते हैं, तो कोई बात नहीं है, इसमें कोई गुनाह तो नहीं है। लेकिन हम ऐसी चीजों को आलिम नहीं समझते, ये इल्म नहीं। इल्म ये कि इल्म दूसरों को बासलाहियत बनाए तो इल्म अच्छा है। आलिम को तो बहुत सारी चीजें हैं ये चिल्ला छट्टी के अलावा, चिल्ला छट्टी वाले कौन से आलिम हो गए। वो तो कहा ला यातून अस्सलाता इल्ला हुम कुसाला, मुनाफिकीन के अलामतों में से ये अलामत है। आपके अंदर अगर ये हो तो सोचिए, नमाज के लिए कहो तो हाँ अभी पढ़ेंगे, अरे अभी तो ना ज्यादा मजा बैठे पढ़ेंगे, अरे हाँ अभी पढ़ेंगे, हम खुशहाला अपने आप में सोचें, ये क्या हमारी हमारी तरफ से काहली है, सुस्ती है जिसकी वजह से हम ये कह रहे हैं, या कोई और चीज है। कोई और चीज है तो फिर उससे बाद आ जाए, कोई और चीज है तो ठीक है, नहीं अगर सुस्ती हमारी है क्योंकि हमें फोन में देखना है, हमें फलां से बात करनी है, नहीं खुदा से बात करो पहले, दूसरों से क्या बात करते हो। नमाज है अल्लाह से बात करने के लिए, से कर लो फिर दूसरों से करना। ला युनफिकून इल्ला हुम कारिहून, ज़कात इस तरह युनफिक का यहाँ पे माना ज़कात का भी है, सूरह तौबा की आयत। वला युनफिकून, और यहाँ पे सैयदना इमाम अल-हद्दाद भी तफसीर करते हैं उसकी, व अरादा बिल इन्फाक हाहुना इखराज ज़का, और यहाँ पे जो इन्फाक का मतलब बयान किया जा रहा है वो ज़कात से और सदकात और अतियात से है। जब तुम कुछ दो तो फिर कराहत के साथ नहीं, खुशहाली के साथ दो। अगर कराहत आएगी तो सूरह तौबा में है कि वो निशानी है, अलामत है आपके अंदर के छुपे हुए निफाक की। दूसरों को मुनाफिक हट मुनाफिक नहीं, बहुत जल्दी बोलते हैं ना, हैदराबाद के लोगों में भी बहुत है, पुराने लोगों में बहुत सारा मुनाफिक है, मुनाफिक है। जितना आसान है लफ्ज कहना, अपने आप में झांक के देखना बहुत मुश्किल है। इखराज इससे कहा وعرف سبحانه ان المنافق قد يصلي ولكن مع الكسل, اور کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے یہاں پہ تعریف بیان کر دی, اس کو اس کے لیے جو ہے نا نشانی صاف صاف انڈیکیشن دے دیا کہ کیا ہے, ان المنافق انڈیڈ ٹرانسینڈنٹ از ہی that the hypocrite may indeed pray. Allah subhanahu wa ta'ala transcendent, subhan hai, paak hai, har aib se. Wo farmata hai ke anna al-munafiqa qad yusalli walakin ma'al kasl. Munafiq namaz padhta hai lekin susti aur kahili ke saath. Walakin waqad yuzakki walakin ma'al karahiya. अपनी जकात देता है या अपने पास से सदका देता है, ये कोई अल्लाह के राह में खर्च करने की, मस्जिद की, फलां की, इसकी उसकी, कहीं पे देने की बात आ जाए तो देता है, लेकिन कराहत के साथ, नापसंदीदगी के साथ, दिल के मरोड़ के साथ, तंग दिली के साथ। तो कहा कि ये भी मुनाफिक है, मन तशब्बह बिकौम फहुव मिन्हु, तो ये अलामत मुनाफिकों की अलामत में से है। अगर मुसलमानों के अंदर ऐसी चीज पाओ कि वो जकात देने के वक्त में कराहियत महसूस करें और कराहियत करते हैं, नमाज पढ़ने की बात आए सुस्ती करते हैं और इस तरह की और भी अलामतें हैं, तो समझ जाओ कि हुजूर ने फरमाया वमन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिन्हु, कोई जब कोई किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार करता है
तो वो उन्हीं में से हो जाता है। तो अगर वो अलामतें मुनाफिकों की है, आप हरचंद के मुनाफिक बनाम नहीं हो लेकिन कहीं ना कहीं ईमान हो, लेकिन अगर ये अलामतें आपके अंदर पाई जाएं तो खबरदार क्या कहीं आपका हशर मुनाफिकीन के साथ ना हो जाए। अल्लाह ताला कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। यहाँ पे इसी बात पर हम आज के दर्स को मौकूफ करते हैं, और अगर कोई एक दो सवालात हैं शायद हम उसको जल्दी से ले लेते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ भी फिर इफ्तार का वक्त करीब है। और इसी दौरान में मौलाना मुश्ताक अहमद अशरफी साहब से गुजारिश है कि अगर वो मौजूद हैं हमारे साथ तो कोई नात हमारे लिए आप तैयार रखें, ताकि आपके होने पर आपकी रनों में कोई नात भी सुन लें और साथ में भी यानी साहब की इख्तितामिया चंद मिसरों से जिससे ईमान ताज़ा हो जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात साहब इख्तिताम को पहुँचे। फरमाया सवाल है कि हम अभी हम किट्स का डिस्ट्रीब्यूशन जो करते हैं उसमें ज़कात और सदक़ा दोनों की रकम होती है, तो ये किट्स कैसे लोगों तक पहुंचाना बेहतर है? घर में जो काम करते हैं, काम करने वाली औरतें जो छोटे मोटे काम करते हैं उनको देना कैसा? हाँ, आप अगर ज़कात और सदक़ा देखिए दोनों ही नापाक माल कहलाते हैं इस्लामी शरीयत में, और ऐसा माल सादात को कभी नहीं दिया जा सकता। सादात हसनी हुसैनी सादात खास करके, और फिर बिलअमूम बनी हाशिम को भी हुजूर ने बाज़ रिवायत में शामिल किया है कि बनी हाशिम यानी के जो हाशमी उन नस्ल हो लेकिन सादात नहीं। अब ये कुछ इख्तलाफ है, कभी हम बाद में उसको जिक्र करेंगे। बनी हाशिम और सादात, हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम, हजरत अब्दुल मुत्तलिब बेटे थे हाशिम के। हजरत हाशिम के बेटे अब्दुल मुत्तलिब और अब्दुल मुत्तलिब के भाई और फिर हजरत अब्दुल मुत्तलिब के फिर कई बेटे, कि जिनमें से हुजूर के एक वालिद सबसे आखिरी। तो हम ये कहते हैं कि ये जितनी औलादें हैं और ये जितना खानदान है बनी हाशिम, वो सारे बनी हाशिम कहलाते हैं, यानी उनकी औलाद में हजरत हाशिम जो हुजूर के परदादा की जितनी नस्ल है बशमूल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बनू हाशिम में से एक हाशिमी। तो ऐसे कई हाशिमी हैं, तो उनकी अगर नस्ल होगी तो सदकात और ज़कात उनको नहीं दिया जाएगा। और सादात किसको कहेंगे? सादात वो के जो सीधा फातिमतु जहरा के खास वतन मुबारक से पैदा हुए, खास हजरत सीदा फातिमतु जहरा के वतन मुबारक से पैदा हुए वो सारे सादात, और उनमें फिर हसन और हुसैन की जो आगे नस्ल चली है, या तो हसनी सादात या तो हुसैनी सादात, इनको सादात कहते हैं। ये अहले बैत रसूल हैं, ये आले रसूल हैं, इनको आले रसूल, बनी हाशिम को आले रसूल नहीं कहा जाता, याद रखिए। हजरत अली की दूसरी अजवाज से भी औलादे हैं, उनको सादात नहीं कहा जाता, याद रखिए। वो बनी हाशिम जरूर है, उन्हें में बनू हाशिम जरूर है, जलाल व कमाल बनू हाशिमी जरूर है, लेकिन सादात नहीं कहेंगे, ये आले रसूल नहीं कहलाते। आले रसूल हसन और हुसैन की जरूरियत कहलाती है। तो इनको छोड़कर आप इन हसन और हुसैन की औलाद और तमाम ही बनी हाशिम, इनको छोड़कर आप सदका और ज़कात किसी को भी दे सकते हैं, चाहे घर में काम करने वाली औरतें हों या कोई और हों, अगर वो मुस्तहिक है तो ज़रूर उनको पहुंचा सकते हैं, और छोटे बड़े किसी को दिया जा सकता है, ठीक है, इसके अंदर कोई गुंजाइश नहीं। अगर ज़कात का माल है तो हम यही कहेंगे कि फिर से कोशिश ये करें कि आप माल का मालिक बना दें सामने वाले को, वो जैसे चाहे खर्च करे, आपको नहीं पता कि उसकी सारी जरूरतें क्या हैं, आप सिर्फ कपड़े और अनाज तक ही सोच सकते हैं, उसके बाद में उसकी जरूरतें उसको पता है तो उस तक छोड़ दिए। फिर भी अगर वो कहे कि वो राजी हो कि आप उस तक ये चीजें पहुंचाएं तो फिर ठीक है, आप कर सकते हैं, क्योंकि आपने कहा है कि चीजें खरीद के देने से बेहतर है कि उनको माल का मालिक बना। जी, तो हम वही कह रहे हैं कि अगर वो खुश हैं किट्स लेकर तो ठीक है, आप
वो दे सकते हैं, लेकिन आप भी जो अनाज के किट्स बनाते हैं वो एक एक आपकी एक सोच फिक्र का एक दायरा होता है कि ये जरूरी है, ये जरूरी है, जरूरी है, आपने डाल दिया। पता नहीं किसी के पास तेल ज्यादा लगता है या किसी के पास पहले से कोई अनाज है तो उसको कोई और चीज की जरूरत है या फला मसाले की जरूरत है या फला चीज की जरूरत है, तो वो इसीलिए हम ये कहते हैं। और बड़े बड़ों ने जो कहा, असल हम तो हम वही कॉपी पेस्ट करते हैं, ये कहेंगे क्या? और दीन तो उन्होंने ही समझा है, हम सिर्फ पढ़ के बयान करने में ही तकलीफ है। तो जहां कहीं कोशिश होती है कि जो उन्होंने नहीं बयान किया होता या उनके किताबों में नहीं मिलता, तो वहां पे हम खुलासा जरूर करते हैं। लेकिन आमतौर पर तो ये जो बात है इस तरीके की, माल का मालिक बनाया जाना ये ज्यादा बेहतर है। उसके बाद में चीजें अलग होती हैं सिचुएशन के हिसाब से, आप देखें कि आपकी सिचुएशन क्या है, अल्लाहु आलम। तो अगर कोई सवाल मजीद और नजर नहीं आ रहे तो मौलाना मुश्ताक अहमद अशरफी साहब से गुजारिश है कि अगर कोई नात के चंद अशार आप पेश फरमा दें, तो ताकि आपके के अकब में हबीब जानी साहब के चंद मिसरों के साथ इख्तिताम आज के दर्स का हो जाए। मैंने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें आपको हिदायत के रास्ते पर, शरीयत और इंसाफ के रास्ते पर रखे और सच्चे रास्ते पर रखे। तमाम को अल्लाह ताला अपने असलाफ के साथ में के रास्ते पर हमेशा गामजन रखे, सलामत रखे, सेहत के साथ रखे। हमको हमारे अकाबिरीन को, हमारे छोटों को, सबको अल्लाह हुजूर की सुन्नत और हुजूर की जिंदगी में अमल करना और उनकी हयात में सुकून पाना नसीब फरमाए। وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ما علينا الا البلاغ والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته। नात के साथ में इख्तिताम करते हैं। आप चावल वगैरह खरीद के पैसे देना चाहते हैं तो अब ये आपकी मर्जी है, आप जैसा सहूलत है आप वैसा करें। बेहतर क्या है वो रास्ता आपके सामने रखा गया, सिचुएशन के हिसाब से क्या है अब वो आप मौलाना मुश्ताक अहमद अशरफी साहब दिल्ली से नात पेश फरमाने जा रहे हैं, बराबर नहीं है दरियाम में या सिर्फ अमन नगर में, ठीक है शायद नजर नहीं आ रहा है। मौलाना मुश्ताक साहब गालिबन कि आप नहीं है, हबीब साहब अगर आप चंद अशार पेश फरमा दें इख्तिताम। या कुम जमील मुस्लिमीन या रब, मौलाना मुश्ताक साहब शायद हम है मुश्ताक और वो बेजार, या इलाही के माजरा क्या है। चंद अशार के क्या फायदा फिक्र बेशकम से होगा, हम क्या हैं जो कोई काम हमसे होगा। जो हुआ हुआ करम से तेरे, जो होगा वो तेरे करम से होगा। واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا كثيرا احسن الجزاء في الدين والدنيا والاخره والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته تقبل الله منا ومنكم।